ज्योति स्वयं अपने आप ही मुझे अंधेरे देती है लेकिन लोगों को प्रकाश देती है। आज हमारे बीच में ऐसे प्रेम में श्री ज्वाल में सब लोग प्रार्थना कर रहे हैं। अतिथियों से निवेदन एक हैं। इसी प्रकार आज हमारे बीच में संस्था प्रमुख और हमारे जिला प्रमुख जी आए हुए हैं। निवेदन है दीपक से मसाल को जलाएंगे और कैंप फायर की डिक्लेयर घोषणा करेंगे। पहले मसाल को जलाइए दीपक से। अब कहिए मैं कैंप फायर की घोषणा करता हूँ। सर जी नीचे मसाल रख देंगे। नीचे रखिए। एक साथ ऊंचे स्वर में श्री गीत शुरू कर। आगर हुई है रोशन आओ बहुत बहुत धन्यवाद। अतिथियों से निवेदन मंच पर आसीन होंगे। सब लोग प्रार्थना कर रहे हैं। अतिथियों से निवेदन एक
यस आइए आप लोग ऐसा ऐसे कहा जाता है पंच परमेश्वर होते हैं। इसी प्रकार आज हमारे बीच में संस्था प्रमुख और हमारे जिला प्रमुख जी आए हुए हैं। निवेदन है दीपक से मशाल को जलाएंगे और एक फेयर की डिक्लेयर घोषणा करेंगे। पहले मशाल को जलाइए दीपक से। अब कहिए मैं कैंप फायर की घोषणा करता हूँ। सर जी नीचे मसाल को रख देंगे। नीचे रख के कोष सावधान देख रहे
होंगे तो जाई ना ज़्यादा छोटा होंगे
संग संग नाच लेबो संग संग Oh,